अच्छा, आज हम एक छोटी सी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं एप्पल आईफोन 5s की है। और ये वो 16 GB वेरिएंट है जो मैंने अमेरिका से मंगाया। एक कवर होता है ऊपर, प्लास्टिक का, वो मैंने उतार के ज़रा चेक करने से, जैसे मंगाया था थोड़ा चेक करने के लिए। तो अनबॉक्सिंग करते हैं। शैम्पेन गोल्ड कलर है जो बड़ा इन है, आजकल बड़ी मुश्किल से मिलता है। मार्केट में वैल्यू 1.10, 1.15, 1.16 की, मैं तकरीबन 1 लाख रुपए का पड़ा ही। और वो भी ये थे कि जाम छाम वाला वहाँ से लेके आ रहा था। तो राउंड अबाउट कीमत इसकी 1 लाख और 1.15 के बीच में है, अगर आप किस्मत के हिसाब से। अब अनबॉक्सिंग पे चलते हैं। इधर मोनोग्राम है एप्पल का गोल्डन कलर का, साइड पे गोल्डन कलर का एप्पल आईफोन 5s लिखा हुआ है। इधर गोल्डन मोनोग्राम है। सामने आईफोन की शक्ल है विद द न्यू iOS 7 जो इसके ऊपर इंस्टॉल हुआ है। और साथ ये भी बॉर्डर इसकी गोल्डन है। पीछे सिंपल आपका जो होता है 16 GB वेरिएंट है ये। और बाकी IMEI नंबर वगैरह सारे लिखे हुए हैं बीच में, मॉडल नंबर, पार्ट नंबर, एंड एज़ यूजुअल इट्स मेड इन चाइना, वो भी लिखा हुआ ऊपर। तो अनबॉक्सिंग करते हैं। स्लाइड बॉक्स जैसे नॉर्मल की तरह, और ये इसमें सामने फ़ोन है। क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है आईफोन 5 के मुकाबले में। एग्ज़ैम सेम विड्थ है वो है, मगर इसकी लुक बड़ी अच्छी है। साइड पे इसकी ये वॉल्यूम रॉकर्स हैं, साइलेंट का बटन है। नीचे उसी तरह के लाइटनिंग पिन का अडेप्टर है। ईयरफोन जैक्स हैं, स्पीकर्स नीचे हैं। साइड पे ये सिम ट्रे है आपकी, पावर बटन ऑन द टॉप, गोल्डन बेजल लेज़र है, पीछे से गोल्डन और बाकी साइड में वाइट है। तो चीज़ें एक्स्ट्रा हुई हैं उसमें, एक तो ये है इसका, दिस इज़ द मेन पार्ट। ये फिंगरप्रिंट स्कैनर है, इस रिंग के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और जो नेक्स्ट चीज़ हुई है कि डबल LED फ्लैश है, ये वाली जो पहले सिंगल थी। और जो पिक्सल्स हैं इस कैमरे के उन्होंने बढ़ा दिए हैं, जैसे पिक्चर और क्रिस्प आती है और अंधेरे में पिक्चर लेने का बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आता है। बाकी द नॉर्मल एप्पल की बुकलेट्स जो होती हैं अंदर, एप्पल आईफोन 5 की क्विक स्टार्ट गाइड है, एप्पल का फ़ोन इन्फो है, एंड प्रोप्राइटरी एप्पल स्टिकर्स हैं 2। इनसाइड वही जो आईफोन 5 के साथ आया था, USB लाइटनिंग केबल, वॉल अडेप्टर और पैक्ड ईयरबड फ़ोन्स जो स्पेसिफिकली आप ईयरबड। अच्छा, ऑन करके देखते हैं इसको। मैंने सिम अपनी डाली हुई है इसके अंदर, फैक्ट्री अनलॉक्ड है। सिम को डालने पे सब कुछ चल पड़ता है। आई एम नॉट श्योर यू कैन अप्रिशिएट दिस इन द लाइट, मगर यह है कि इसका सेटअप की मैं अलग मूवी बना दूंगा। बूटअप आप मैं देख लेते हैं कितनी देर में हो रहा है। इट्स गोना टेक अ लिटिल बिट टाइम बिकॉज इट्स गोना बी द फर्स्ट बूटअप। सेटिंग वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये देखें इसका वो मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में आ रहा है, मेरा रिफ्लेक्शन भी बीच में आ रहा होगा। तो वो मैं एक अलग अंदर से मूवी बनाता हूँ अंदर बैठ के कि फिंगरप्रिंट कैसा है और कैमरा कैसा है, बाकी चीज़ें कैसी हैं। तो बस यही छोटी अनबॉक्सिंग थी। बाहर का आपने साथ देख लिया, स्टिकर्स में हटा के उसके बाद फिर देखेंगे। तो ये था फ़ोन और एक छोटी सी अनबॉक्सिंग आईफोन 4S, सॉरी आईफोन 5s गोल्डन कलर। शुक्रिया। चलिए अब इसका जो है ना फिंगरप्रिंट ऑप्शन जो है उसको कैलिब्रेट करते हैं। पहले पासवर्ड हमें डालना पड़ेगा, उसके बाद सेटिंग्स खोलेंगे हम, पासवर्ड एंड फिंगरप्रिंट, फिर डालना पड़ेगा आपको अपना पासवर्ड एक दफ़ा, फिर फिंगरप्रिंट्स, ऐड अ फिंगरप्रिंट,
ठीक है जी, अभी फिंगरप्रिंट कैलिब्रेट हो गया। अब ट्राई करके देखते हैं। ऑफ किया, अब चूँकि सर मेरा फिंगरप्रिंट पकड़ रीड कर लिया था तो फ़ोन ऑन हो गया। ये मैंने इसको लॉक किया, फिर से इधर दबाया, उसके बाद मैंने हाथ को रखे हैं तो ये सिर्फ फ़ोन रीड करके ओपन हो गया। अब चूँकि अगर मैं इसको लॉक करके अपनी उंगली से ट्राई करता हूँ, मैंने उंगली को इसलिए उंगली को कैलिब्रेट नहीं किया हुआ अपनी, तो अगर मैं इससे दबाता हूँ ट्राई अगेन, फिर मैं इसे दबा रहा हूँ, फिर ट्राई अगेन, इस तरह इसको अपने बंद कर दिया। और अगर मैं दूसरे अंगूठे से ट्राई करके देखूँ अपने, ट्राई अगेन, ट्राई अगेन, फिर, तो ये जो है ना, ये उसी अंगूठे को ही रीड करेगा जो आपका एक अंगूठा आप कर चुके हैं। अब मैं अपने वापस अंगूठे को लगा रहा हूँ, ये खुल जाएगा। इसी दूसरे अंगूठे को तो नहीं होगा, उसी अंगूठे से हो जाएगा। तो ये इसका थोड़ा सा वो था, काफ़ी फास्ट है इसका फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन। तो लेट्स सी आएगा चलता।